how the Bhairava emerges from the Krodha from the anger of Shiva is it's mentioned in uh, Shatrudra Samhita chapter 8 in Shiva Mahapurana. Sakopata samutpadya purusham भैरवम क्वचिता, कि भगवान के क्रोध से ही भैरव उत्पन्न हुए। लेकिन उनका नाम भैरव क्यों पड़ा? अब इसकी भी बहुत रोचक कथा है। भैरव शब्द का हम जनरली क्या ही सुनते हैं, अगर यही सुना ना कि जो भय को दूर कर देते हैं वो भैरव है। That's what we hear generally, right? कि जो भय को दूर कर देते हैं मनुष्य के, मृत्यु का भय या कोई भी भय, उसे भैरव कहते हैं। बट हियर भगवान टेल्स विश्वम भर्तुम समर्थोसि भरवाद भैरव स्मृतः, कि आप विश्व का भरण पोषण करने में समर्थ हैं, इसलिए आप भैरव हैं। आप जीवों का भरण पोषण कर सकते हैं। ये नहीं कहा कि आप डराते हैं लोगों को ये नहीं कहा कि आप क्रोध वाले हैं या आप काल स्वरूप हैं। कालराज कहा उनको, लेकिन जो बहुत ही सुंदर संज्ञा दी वो यही दी कि आप भरण पोषण करने वाले, एक पिता की भांति, एक गुरु की भांति भरण पोषण करने वाले भगवान भैरव है। तो डरना नहीं है पहली बात। ऑलवेज गो टू शास्त्र बिफोर लिसनिंग टू एनीवन, कि ये कर लो वो कर लो, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। आप शास्त्रों में जाइए, पढ़िए क्या लिखा है और फिर डिसाइड कीजिए। हाउ ब्यूटीफुल इट इज रिटन कि भरण पोषण कर दें, वो भैरव है। अब बताओ, भरण पोषण लिखा है तो क्या भैरव भगवान सब कुछ छीन लेंगे आपसे? कहते ना कि उग्र देवता की साधना कर ली तो सब कुछ नष्ट हो जाएगा। आप उन्हें अप्रोच कीजिए ढंग से, आप नतमस्तक होकर जाइए, शिष्य बनकर जाइए, भक्त बनकर जाइए। आप पहले मालिक बन के जाएंगे, अब मिलेगा ही मिलेगा मुझे, यहाँ से तो मैं अपना रेवेन्यू कलेक्ट करूंगा, ये तो मुझे मेरा, यहाँ से मैं महीने का अपना महीना लेके जाऊंगा, इनसे किराया लेके जाऊंगा अपना। ऐसे ही करते हैं अप्रोच कि भगवान कुछ दे दे हमें, ठीक। और दूसरे बहुत सुंदर अक्षर है कि भैरव, 3 अक्षर हैं भैरव। भ माने भरण, र माने रमण, व माने वमन। भरण मीन्स धारण करना, भरना। रमन मीन्स रमण करना। वमन मीन्स निकालना। व्हाट इज दिस प्रक्रिया? टेकिंग होल्ड, टेक आउट, pranayama. So Bhairava is the very form of pranayama. The bhakar, the bha letter in Bhairava represents purak, which is inhalation, and the rakar represents hold, which is kumbhak, and vakar represents vaman, exhalation, रेचक। तो जो आप प्राणायाम करते हैं वो भी भगवान का ही स्वरूप है। तो इसमें कोई आपको संशय नहीं रखना है कि भगवान का स्वरूप कैसा है, वो तो श्वास श्वास में रहने वाले। तो ये शिव पुराण में कथा आती है भगवान के प्राकट्य की। इसके बाद भगवान का जो स्वरूप का एक और व्याख्यान तंत्र में आता है। भगवान शिव मां से कहते हैं, मया वटुकम रूपम ही धृतम सर्व सुखावहम। सबको सुख देने के लिए मैं वटुक रूप धारण करता हूँ, बालक रूप। किस लिए करता हूँ मैं बालक का रूप धारण? सुख देने के लिए। वो हम आगे की 2 स्टोरीज जो भगवान की बहुत पॉपुलर, उनमें भी देखेंगे भगवान आते ही सुख देने के लिए। अन्य देवास्तु कालेन प्रसन्ना संभवती ही संभवंती ही, कि अन्य देवता तो बहुत टाइम में जाके प्रसन्न होते हैं। अन्य देवी देवता वटुका सेविति सद्य प्रसीदिति ध्रुवम शिवे, कि शिवे by worshipping Vatuka, by worshipping me in the form of Vatuka, बहुत कम समय में वो व्यक्ति जो है फल को प्राप्त कर लेता है, बहुत ही कम समय में। तो जैसा कि है विदित सबको, महाविद्याएं हैं माँ की, और उनके साथ भैरव रूप में भगवान रहते ही रहते हैं। तो एक मत है कि भगवान वटुक भैरव सभी महाविद्याओं के बालक स्वरूप है। 10 महाविद्याओं के बालक हैं। उनकी तिथि क्या है? उनकी प्राकट्य तिथि क्या है? ज्येष्ठ शुक्ल दशमी, 10th day, because he is the embodiment of the knowledge of all 10 Mahavidyas. That's why we worship him on the दशमी तिथि। So, अगर उनकी वर्शिप करनी है, 10 प्रकार के दीपक, मतलब 10 दीपक, 10 प्रकार के फल, 10 प्रकार के पुष्प, दशांगम धूप। जैसे हमने गंगा दशहरा पे माँ की पूजा की थी, वैसे ही भगवान वटुक भैरव को भी हम
10 प्रकार की चीजें नैवेद्य में दे, फल दे सकते हैं, स्वीट्स मत देना बिकॉज जैसा स्वामी जी ने कहा है शुगर कम ही खानी है इसलिए फ्रूट्स दे दो भगवान को 10 प्रकार के। या दशहरी आम आते हैं ना, जो दशहरी आम आता है, दशहरी आम अगर खाया हो कभी, दशहरी मैंगो, देयर इज वन टाइप ऑफ मैंगो, वो भी भगवान को ऑफर कर सकते हैं। तो 10 महाविद्याओं के बालक हैं, उनके साथ भी रहते हैं, और भगवान भैरव 10 महाविद्याओं के साथ अलग अलग स्वरूप में विद्यमान रहते हैं, क्योंकि हमने कहा भैरव शिव है, शिव भैरव है, देयर इज नो डिफरेंस। तो टोटल तंत्र एक पुस्तक है, एक ग्रंथ है, उसमें महाविद्याओं के भैरवों का नाम आता है। तो वो हम देखते हैं। सबसे पहले ही जो महाविद्या है, महाकालम दक्षिणाया दक्ष भागे प्रपूजयेत, कि महाकाल, जैसे हम कहते हैं ना, भगवान देवी माँ की स्तुति आती है, कहीं भी देवी माँ की स्तुति आती है, हम कहते हैं ना शिव वाम भाग निलयाम वाम केशी वामांगी। तो जब हम भगवान शिव की स्तुति करेंगे, we will refer him as दक्षिण अंग of भगवती, sitting in the दक्षिण भाग of देवी। महाकालम दक्षिणाया दक्ष भागे प्रपूजयेत, he is worshipped in the दक्षिण भाग of दक्षिणा काली, महाकाल स्वरूप। So with दक्षिणा काली it's महाकाल। इसके बाद जब समुद्र मंथन होता है, हलाहल विष निकलता है, तो हलाहल विष को कौन धारण करते हैं? भगवान शिव। क्षोभ यानी दुख संताप, क्षोभ हो गया सब में, तो सबके क्षोभ को दूर कर लिया भगवान ने, सबके दुखों को दूर कर लिया, इसलिए नाम क्या पड़ गया? अक्षोभ। तारया दक्षिणे भागे अक्षोभ्यम प्रपूजयेत, कि तारा के दक्षिण भाग में अक्षोभ्य की पूजा कर लीजिए। महात्रिपुर सुंदर्या दक्षिणे पूजयेत शिवम, शिव की पूजा कीजिए माँ ललिता महात्रिपुर सुंदरी के दक्षिण भाग में। कैसे हैं शिव? पंचवक्त्रम त्रिनेत्रम च प्रतिवक्त्रे सुरेश्वरी, कि 5 मुख हैं और हर एक मुख में 3-3 नेत्र उन्होंने धारण किए। श्रीमद भुवन सुंदर्या दक्षिणे त्रयंबकम यजेत, और माँ भुवन सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी के दक्षिण में कौन है? त्रयंबक। छिन्नमस्ता दक्षिणांशे कबंधम पूजयेत शिवम, भगवती छिन्नमस्तिका के भैरव शिव कौन है? कबंध, कबंध शिव। किसी ने देखा हो कबंध शिव वैसे हैं जिनका शीश नहीं है, उनके पेट के ऊपर मुख है, अगर कभी देखोगे आइकोनोग्राफी, यू कैन सर्च कबंध भैरव और डाउनलोड करके आप इस जूम मीटिंग की चैट में कोई डाल देना, कबंध भैरव। अगर आपको मिल जाएगा, यस मिल गए हैं। एक ब्लू कलर की आपको दिखेगी पेंटिंग, सबसे पहले मैं ही डाल देता हूँ, तो इसमें क्या है? वो कबंध भैरव है जो छिन्नमस्तिका देवी के भैरव है। आपके लिए मैं चैट में डाल दे रहा हूँ, तो ताकि आपको, क्योंकि बाकी स्वरूपों को आप रिलेट कर पाएंगे। गुड, थैंक यू ऋषभ, थैंक यू। यस, you can see the face is in chest area, there is no head that's Kabandha Bhairav। अब माँ भैरवी को देखा है आपने, मातृपुर भैरवी को, वो क्या, उनके हाथों में क्या क्या है? She holds वर एंड अभय, माला, पुस्तका। So which form of Shiva holds pustaka and mala? Okay. Okay guys, you can write in the chat box. जहाँ ज्ञान है, जप है, गुरु है, माला है, which form of? Yes, भैरव्या दक्षिणे भागे दक्षिणामूर्ति संज्ञकम, भैरवी के दक्षिण भाग में साक्षात दक्षिणामूर्ति विराजमान है। धूमावती महाविद्या विधवा स्वरूपिणी, यहाँ पे लिखा है विधवा, लेकिन जब आप उनका सहस्र नाम उठाएंगे तो हम कोट करते हैं वहां के सहस्र नाम को, नॉट दिस वन, दिस वन। माँ धूमावती का अगर आप सहस्र नाम देखेंगे, क्योंकि यहाँ लिखा है कि वो विधवा स्वरूप में है, लेकिन जब हम उनकी उपासना में उतरते हैं नाम धूमावती की, उनका जो सहस्र नाम है उसको देखकर ही आप दंग रह जाएंगे। मैं बस नाम पढ़ूंगा,
बटुका बटुकाराध्या बटुकहारदायिनी बटुकार्चा परा पूज्या बटुका अर्च विवर्धिनी बटुकानंद कर्त्री च बटुका बटुका प्राण रक्षिणी बटुके ज्याय प्रदा पारा पारिणी पार्वती परा। बटुक भैरवा इज ऑलवेज विद धूमावती। इसका ये भी हो सकता है कि उन्होंने उदर में ही, पेट में ही ले लिया भगवान शिव को, तो बालक ही बन गए उनके भगवान शिव। तो धूमावती माँ के साथ बटुक भैरव भी रहते हैं। ऐसा कह सकते हैं कोई भैरव नहीं है, लेकिन शिव उनके साथ भी होते हैं। बगला या दक्ष भाग्य एक वक्त्रम प्रपूजयेत। हाँ, बगला मुखी के साथ भगवान एक वक्त्र। मातंगे दक्षिणांसे च मतंग प्रपूजयेत शिवम, कि मतंग शिव की पूजा माँ मातंगे के वाम दक्षिण भाग में। कमला या दक्षिणांसे विष्णु रूपे सदाशिव, की माँ कमला के विष्णु रूप में जो सदाशिव विराजमान है वो भैरव। इसमें अन्नपूर्णा माँ के भी भैरव बताए गए हैं, दशवक्त्र भैरव, ऐसे भैरव जिनके 10 मुख हैं। अब जो बात है यहाँ पे, एक और बहुत ही सुंदर बात लिखी है कि इसके अलावा यदि कोई ऐसा रूप है माँ जगदम्बा का जिसमें उनके भैरव का आपको पता नहीं है, उनके साथ कौन से भैरव हैं, तो कहते हैं कि उनके मंत्र के जो ऋषि हैं, जब हम मंत्र का विनियोग करते हैं, जो ऋषि होंगे वही उनके भैरव होंगे, वही उनके दक्षिण भाग में बैठेंगे। ठीक, समझ गए? कभी भी किसी साधना में फंस जाओ जिनमें पता ना हो देवी के भैरव कौन है, तो उस मंत्र के जो ऋषि होंगे उनकी उनके भैरव रूप में पूजा कर सकते हैं। इसके अलावा जो बटुक भैरव जी के लिए उनका जो वर्णन आता है भगवान बटुक भैरव का, जैसे कि मैंने पहले कहा कि मैं बृहस्पति हूं नहीं ना मैं शेष हूं, ना मेरे 1000 फन हैं जिनसे मैं देख पाऊं कि किस शास्त्र में क्या लिखा है। तो जिन जिन शास्त्रों में लिखा गया है उनमें से महत्वपूर्ण है शारदा तिलकम में उनके मंत्र का वर्णन आता है, बृहद तंत्र सार में भगवान का वर्णन आता है, इसके अलावा भगवान का वर्णन आता है रुद्रयामल तंत्र में आता है, मंत्र महोदधि में आता है, मंत्र महार्णव में आता है, और पुराणों में स्कंद पुराण, लिंग पुराण, कूर्म पुराण में आता है। जो मेन स्टोरी भगवान बटुक की है वो लिंग पुराण और स्कंद पुराण में आती है। तो इसके बाद हम बात कर रहे थे स्कंद पुराण के बहुत सारे खंड है, महेश्वर खंड, केदार खंड, काशी खंड इत्यादि इत्यादि। तो महेश्वर खंड में, कौमारी खंड में भगवान बटुक भैरव की बहुत सुंदर कथा आती है। ये कथा इतनी सुंदर है कि आपको पता चलेगा तो कहते हैं कि एक बार दारुक नाम का असुर होता है और उसे वरदान होता है कि वो केवल स्त्री द्वारा मारा जाएगा, दारुक असुर। तो सब परेशान हैं, देवता अप्रोच करते हैं भगवान शिव को। तो भगवान शिव के पास जाते हैं, थोड़ा रोते हैं कि भगवान बचा लीजिए, अब तो कुछ भी संकट आए ब्रह्मा जी के पास जाएंगे या विष्णु के पास या शिव के पास जाएंगे। तो भगवान शिव से प्रार्थना करते हैं। तो स्कंद पुराण में जो वर्णन आता है कि भगवान के कंठ से एक देवी प्रकट होती है, भगवान के कंठ से, फ्रॉम द थ्रोट ऑफ शिवा अ देवी emerges। ततोति कृपया विष्ट हर कंठस्य कालिमा, वेरी डार्क कलर्ड देवी comes। एंड जब माँ पार्वती ने देखती हैं कि माँ पार्वती का ही रूप है ये, यस्मात् अतीव कालासी, अतीव काल रूप है इनका, नाम नाम तुम कालिका भव, सो आई नेम यू कालिका, यू आर कालिका। क्योंकि माँ के पास, माँ का प्राकट्य कहां से हुआ? शिव के कंठ से। शिव के कंठ में क्या है? हलाहल विष, वो क्रोध, वो एंगर, वो रैथ जो विष का है, दैट वाज इन कालिका देवी एट दैट टाइम, तो वो प्रकट हुई हैं। और जब माँ दारुकासुर का वध पता कैसे करती हैं? रवेणैव मृतं चक्रे सानुगम स्फुटित हृदम, ओंकार मात्र से उसको मार देती हैं और उसका हृदय ही अंदर फट जाता है, उसके शरीर के अंदर उसका दिल फट जाता है, लाइक वेन्स सारी फट गई, आर्टरीज वगैरह वो सब बस्ट हो गई, अंदर ही अंदर पूरी सेना मर गई दारुकासुर की, ओंकार मात्रेण। बाकी रवेणैव, राव जो है, रावण का नाम भी रावण पता क्यों पड़ा था? जैसे वाल्मीकि रामायण में कथा आती है, इससे पहले जो ये इंसिडेंट है, इससे पहले रावण को कहीं भी रेफर किया जाएगा दशानन बोला जाएगा, इसके बाद रावण को कोट किया गया रावण नाम से, कि रावण ने जब कैलाश पर्वत को उठाने का प्रयास किया और वो
उठाने लग गया तो सब डर गए, नंदी के ईश्वर एंड इत्यादि गण डर गए, भगवान क्या हो रहा है। तो भगवान ने अंगूठा ऐसे लगाया पर्वत पे और रावण दब गया और रावण चिल्लाने लगा, रोने लगा, राव करने लगा। तो रावण ने पूरी दुनिया को रुला दिया उससे, अपने राव, सब डर गए, समझ रहे हैं, उस हुंकार से। तो भगवान ने कहा भाई इतनी खतरनाक है, तुम्हारा नाम ही रावण रख देते हैं। तुम्हारी राव, तुम्हारी हुंकार ही इतनी खतरनाक है, तो उनका नाम रख दिया गया रावण। तो वैसे यहाँ माँ की राव से वो असुर जो है उसका दिल ही फट गया। मतलब जस्ट इमेजिन कि इतना भयंकर वो साउंड हुआ होगा, क्या भयंकर साउंड रहा होगा यूनिवर्स में। तो उसके बाद माँ कहाँ जाती है? दिस इज वेरी ब्यूटीफुल, दिस इज द थिंग आई एम गोइंग टू कोट इज वेरी ब्यूटीफुल। दिस इज द प्लेस वेयर भगवान Batuka is going to take the form. This is the Peetham, this is the Kshetra, which is Kshetra of Batuk Bhairava. ततो वन्ति श्मशानस्था महारावानमुञ्चत। इसके बाद माँ कालिका देवी ततो वन्तिका श्मशानालय, ततो वन्तिका श्मशानस्था महारावान मुञ्चत। डिकोड, ततो वन्ति, तत् अवंती, अवंतिकापुरी, द क्रीमेशन ग्राउंड ऑफ महाकाला, अवंतिका, उज्जैन, दैट वाज द प्लेस जहां माँ कालिका देवी गई हैं। वहां पे राव कर रही हैं, चिल्ला रही हैं, मतलब हुंकार कर रही हैं, सृष्टि खत्म हो जाएगी। सो देवता प्रोचि शिवा, भगवान देखिए आप, क्योंकि भगवान के कंठ का जो हलाहल है वो कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो गया। उसका काम क्या है? विध्वंस मचाना। और जब देवी का प्राकट्य ही उस हलाहल से हुआ है तो उनका कार्य ही था वो उसको खत्म करेंगे। मतलब ये जब विष निकला था वो इसीलिए तो निकला था कि समस्त सृष्टि ही मर जाए, लेकिन भगवान ने रोक दिया उसे कंठ में। और जब देवी ही प्रकट हो गई है पूरे विश्व को लेकर तो वो अनकंट्रोलेबल हो गया है। तो देन ततो रुद्रो बाल रूपम कृत्वा विश्वकृते विभु, विश्व का कल्याण करने के लिए ततो रुद्रो बाल रूपम टेक्स द फॉर्म ऑफ अ चाइल्ड। एंड भगवान क्या करते हैं फिर? आहा, आहा, इतना दिव्य। भगवान क्या करते हैं? रुदंस्तस्या समीपे चाप्यागत प्रेत सद्मनि। He starts crying in front of her. A child starts crying in front of mother. हृदंतं च ततो बालं कृत्वोत्संगे कृपान्विता। उठा लेती है माँ अपनी गोद में इस बालक को रोते हुए देख के, भूल गई अपना क्रोध उस बालक को देखकर। कालिका अपाययस्तन्यं मारुदेति प्रजल्पति, अपना स्तन उसके होंठों पे लगा देती है, जैसे एक माँ रोते हुए बच्चे को स्तनपान कराने लगती है। And a mother starts breastfeeding her children. And the children is crying. She holds the form of Shiva, the child form of Shiva, and starts breastfeeding. स्तनय बालोपि स्तनये व्याजेन बालोपि पपो क्रोधम तदंगजम। पूर्ण रूप से भगवान माँ के क्रोध को स्तनपान के द्वारा खींच लेते हैं उस विष को। The wish which was spreaded in the Devi, he took it back by feeding on her. योसो हर कंठ भव विषाद दुर्धर, कि वो कंठ में जो विषाद हुआ था वो भगवान ने वापस ले लिया। पीत क्रोध स्वभावे च सौम्यासित कालिका सदा, उस क्रोध को पी लिया, माँ कालिका शांत हो गई, सौम्य हो गई। आहा, इतना दिव्य। बालोपि बाल रूपम त्यक्तुम इच्छत कृत क्रियः, भगवान कहते हैं मैं बाल रूप का त्याग करना चाहता हूँ। ततो देवा कालिका या शंका मना पुनरभयम, देवता डर गए कहीं कालिका फिर से क्रोध में ना आ जाए। कालिका देवी, भगवान आप इस रूप को त्यागिए। कहीं देवी फिर से पुनः प्रचंड हो गई। ये आप हैं इस समय बाल रूप में, शांत हैं, इसलिए माँ शांत है इस समय, लेकिन ये पुनः हो गई। दारू का सुर को तो हम तो फिर भी झेल लेते, इनके क्रोध को हम नहीं झेल सकते। उर्चुर्मा बाल बालत्वं परित्यज्य
कृपा कुरु, मत मत त्याग कीजिए प्रभु, मत कीजिए। देन बाल उवाच, भगवान बोल रहे हैं, न भेतव्यम कालिकाया सौम्या देवी यतः कृता। वो सौम्य हो चुकी है, चिंता की कोई बात नहीं है। अस्ति चेद भवतां भीतिर अन्या अन्यान स्रक्ष्यामि बालकान। लेकिन तुम्हें फिर भी डर लग रहा है तो लो, मैं अन्य बालकों को प्रकट कर देता हूँ। द वेरी मोमेंट फ्रॉम द भैरवा अष्ट भैरवा कम्स, फ्रॉम अष्ट भैरवा 64 क्षेत्रपाला कम्स, द वेरी मोमेंट, उसी शमशान में अष्ट भैरव 64 भैरव प्रकट हो जाते हैं। चतुर्षष्टि क्षेत्रपाल नित्युक्ता सो जन्मुखा, नियुक्त कर देते हैं भगवान 64 भैरवों को। प्राहतान बाल रूपांच बाल रूपी महेश्वर, स्वयं बालक रूप में रहते हैं। भगवान शिव स्वयं बालक रूप में रहते हैं। उनको कह देते हैं कि 25 स्वर्ग में रहेंगे, स्वर्ग से संभालेंगे, 25 पाताल से, और 14 क्षेत्रपाल भूमि से, पृथ्वी लोक से। और स्वयं अयमेव श्मशानस्थो भविता श्वाच वाहनम, कि मैं इसी श्मशान में वास करूंगा और वाहन मेरा श्वान होगा, डॉग। अब नैवेद्य भगवान का बहुत सुंदर है, तो नैवेद्य हम ऑफर करेंगे भगवान को, बहुत ही सुंदर सुनिएगा। इस विधान को नैवेद्य कोई भी चढ़ा सकता है भगवान को। नैवेद्यम भवताम राजमाश तंदुल मिश्रकाः, कि नैवेद्य क्या देना है? राजमाश तंदुल, ब्लैक उड़द की दाल, ब्लैक ग्राम एंड चावल मिक्स करके क्या बना? खिचड़ी। बट इसमें नमक मसाला नहीं डालना है, सिंपल तेल में पानी डालकर एंड मिक्स इट, simple plain khichdi, you make it for Bhairava, for Shiva. This is what he is telling, what Batuka is telling us. I haven't heard anyone talking about this part so far, not on internet. आपने पढ़ा होगा तो आपने पता होगा, but this is something very authentic and which is very close to my heart. और जिन्होंने पिछले साल नवरात्रि किए हमारे साथ, अब सुनिएगा। शायद अवधूत चिंतन के लिए बताया था मैंने, पता नहीं किसको बताया विधान, लेकिन वो विधान यहाँ है। अन्नभ्यर्च्य यो युष्मान किंचित कृत्यं विधास्यति। अब मैं आपको, भगवान कह रहे हैं कि मैं फल बताता हूँ कि यदि कोई इस क्षेत्रपालों की पूजा के बिना अपनी पूजा करता है तो उसकी पूजा का फल उसे प्राप्त नहीं होता है। वैदिक यज्ञ करोगे, तांत्रिक यज्ञ करोगे, क्षेत्रपाल के लिए बलि दी जाती है, आहुति दी जाती है, क्षेत्रपालाय नमः द्वारपालाय नमः। शिव को दी जाती है आहुति, वो भी क्षेत्रपाल को ही जाती है। तस्य निष्फलं भावी भुक्तं प्रेतैश्च राक्षसैः, वो निष्फल हो जाते हैं, प्रेत राक्षस उस भोग को ले लेते हैं। इत्युक्ता भगवान रुद्रस्तत्रैवां तरधीयत, भगवान ने रूप ले लिया। क्षेत्रपालास्ताश्चैव यथा स्थाने निरूपिताः, इस तरह से भगवान ने क्षेत्रपालों को नियुक्त कर दिया। आराधनम प्रवक्ष्यामि वेन प्रीता भवन्ति ते, इनकी आराधना से बहुत प्रीति है भगवान की। मंत्र क्या है इनका? क्षाम क्षेत्रपालाय नमः, ये मंत्र आप कर सकते हैं जब भी क्षेत्रपाल की पूजा करेंगे। जो दीक्षित हैं, गुरु के अंडर हैं, वो ओम क्षाम क्षेत्रपालाय नमः बोल दीजिए। बाकी ओम की जगह, ओके, प्रणव की जगह ओ ओम बोलेंगे। ओ होता है ना हिंदी का ओ, ओम ओम। ओम क्षाम क्षेत्रपालाय नमः, एंड दोज हु हैव अ गुरु, ओम क्षाम क्षेत्रपालाय नमः। ठीक है, बाकी बोले ओम क्षाम क्षेत्रपाल, ओम क्षाम क्षेत्रपालाय नमः। इति नवाक्षरो मंत्रः। अब पूजन कैसे करना है क्षेत्रपालों का, ये हम चाहते हैं कि बटो भैरव जयंती पे आप भी करें, सभी लोग यथाशक्ति करेंगे, अपना बेस्ट करेंगे जितना हम कर पाएंगे, लेकिन विधान हमें पूरा बताना है आपको। अनेनात्र चंदनादि दत्वा राजमाश तंडुल मिश्रकांश्च चतुष्षष्टिकृत भागान् वटकान् निवेद्य तावत्यो दीपकास्तावन्ति पत्राणि पूगानि निवेद्य दंडवत् प्रणम्य महास्तुतिमेतां जपेत, कि भगवान को चंदन अर्पित कीजिए, भगवान को राजमाश
तंडुल मिश्रित यानी खिचड़ी अर्पित कीजिए। चतुष्षष्टि कृत भागान, उस खिचड़ी के 64 भाग कीजिए, डिवाइडेड इनटू 64 पार्ट्स। Those who are in session of last year during Navratri, we did this vidhanam for yoginis. People with us, they did this vidhanam for चतुष्षष्टि योगिनी मातृका देवी। उसके बाद क्या करना है? वड़ा वट्टकान्न निवेद्य, वटकान्न वड़ा, जो उड़द का वड़ा है, बिना नमक के बनाना है। तो 64 वड़े बनाने हैं। तो मैं कह रहा हूँ यथाशक्ति, सो वी ऑफर इट टू भगवान। छोटे छोटे वड़े बना सकते हैं। अगर वड़े ना भी बनाने हैं, मतलब पूरा ना बना पाए, व्हाट यू कैन डू इज, जैसे छोटी छोटी बूंदी बनती है, थोड़ी बड़ी बूंदी बना लीजिएगा वड़ों की, गोली टाइप्स, पकौड़ी टाइप, समझ रहे हैं? बटकान पकौड़ी टाइप्स फेंट के और उसमें थोड़ी सी बड़ी सरसों के तेल में ही फ्राई करके, क्योंकि भगवान को प्रिय है तेल सरसों का। ओके। तावत दीपिका स्वांति पत्राणि पुंगानि निवेद्य, कि 64 दीप उनके पास चलाने, 64 पान उनके पास रख रहे हैं। अब जो बच्चे हैं, छोटे हैं, दे कांट डू दिस इलेबोरेट पूजा, हॉस्टल में है या इतना, क्योंकि देखो मनी भी जाएगा इसमें, तो मानसिक जितना कर पाओ उतना करिए, बट खिचड़ी तो बना ही सकते हैं आप 64 भागों में। व्हाट यू कैन डू, जो डोने आते हैं पत्तल, छोटे छोटे पत्तल आती है नेचुरल, अवॉइड करें आप, प्लास्टिक यूज ना करें, पेपर यूज ना करें। प्लांट्स के जो पत्ते आते हैं उनके ऊपर आप 64, या केला का पत्ता आता है, व्हाट वी डू इज जनरली उसको छोटा छोटा 64 पार्ट में काट के उनके ऊपर खिचड़ी रख दीजिए, और उसी पे भगवान के लिए थोड़ा थोड़ा आचमन के लिए जल डाल दीजिए 64 बार, और भगवान से निवेदन कीजिए कि क्षेत्रपाल इस बलि को आप स्वीकार कीजिए। फिर उसको लेके जाके आप किसी पेड़ के नीचे या फिर कहीं कहीं पे रख दीजिए, जिससे वो जीव जंतु उसको ग्रहण कर लें, क्योंकि क्षेत्रपाल के लिए है, तो ये अच्छा है कि वो ग्रहण करें इसको। बाकी और जो बलि विधान है वो हम कल देखेंगे। बलि इज नॉट, सात्विक बलि जो दी जाती है वो हम कल की सेशन में देखेंगे, क्योंकि आज का मेरा था कि मैं इंट्रोडक्टरी सेशन रखूं इसको, ताकि आप थोड़े मोटिवेट हो जाएं, भगवान को जाने